हेलो एवरीवन, आज मैं आपको दिखाऊंगा एयरप्लेन रेस्टोरेंट जो कि मेरे घर से 15 किलोमीटर दूर है। और ये है इचाक के आगे जो कि ये वाला रोड है। और ये है हमारा एयरप्लेन रेस्टोरेंट। काफ़ी जल्दी मैं पहुंच गया हूं यहाँ पे। और दूर से तो काफ़ी सुंदर लग रहा है। सामने जाके हम लोग देखेंगे कैसा लगता है। तो हम लोग रोड की इस साइड आ चुके हैं और बहुत सारे लोग यहाँ पे आए हुए हैं फ़ोटो क्लिक करवाने के लिए और देखने के लिए। और काफ़ी सुंदर लग रहा है। जितना बड़ा मैंने एक्सपेक्ट किया उतना बड़ा तो है नहीं, बट फिर भी बहुत बड़ा है। और अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा है, बहुत लेट है। हमको लगता है कि अभी आधा ही हुआ है, अभी आधा तो बनना बाकी है। तो कैसा लगा आप लोग को बताना ज़रूर कमेंट में। और ये है हमारा स्कूटी जिससे हम लोग आए हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।